सर्दी ज़ुकाम खांसी नज़ला और बलगम के इश्यूज़ आजकल हर एक को हो रहे हैं। तो इससे बचने के लिए आपको इस चाय के मसाले को बना के अपने घर में रखना चाहिए। ये बनाना बहुत ही आसान है। इसकी डिटेल वीडियो देखने के लिए आपको दिए हुए लिंक पर क्लिक करना पड़ेगा ताकि डिटेल वीडियो को देख सकें, और चैनल को भी साथ ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जिस तरह से घर में आप चाय बनाया करती हैं बिल्कुल उसी तरह से चाय बनानी है, और फिर इसमें चाय मसाला शामिल कर देना है और फिर इसे थोड़ी देर तक पका लेना है ताकि इसके तमाम फ़ायदे आपको चाय में मिल सकें। फिर इस चाय को रोज़ाना अपने घर में इस्तेमाल कराना है, बच्चे बड़ों सबको, और फिर इसके फ़ायदे आपको खुद नज़र आएंगे।